20 रुपये प्लेट। हाँ, उम्दा लजीज बिरयानी। कारी साहब का बेटा बोल रहा है क्या मज़े की नहीं है? क्या है मज़े की नहीं है? बोलो ना, मुँह से तो बोलो। बेकार है। कारी साहब के बेटे ने मना कर दिया, वरना तो खा लेते हम मंगा के अभी। 20 रुपये बिरयानी। चावल के भी पैसे पूरे नहीं हो रहे होंगे मानिशा। पहले वो 5 रुपये प्लेट बोलते थे। हाँ, अब वो कालू मजारी वाले तो नहीं है ना। ये बात भी है। ये तो अभी भी कल्ले का वो कल्ले की बिरयानी खाता है लाके में बड़े शौक से, बता रहा था मुझे, ला पावर में तो दे दो। है ना। कितना बीट चाहिए आपको? तुम हो चित्तू, देखो कितना चाहिए। ग्रे वाइट में देख, ब्राउन में देखी तूने? ग्रीन ब्राउन में बोला था पहले, उसके बाद ग्रे वाइट। ग्रीन तो चेक करना। हाँ भाई हाँ, बस सही है। देख दो में होगी। ग्रीन की ब्राउन की ब्लू तो पक्की है, ब्लू में नहीं है। ब्लू पक्की है, स्प्लिटर की होगी ब्लू। नहीं आई ग्रे वाइट में, ब्लू की ग्रे वाइट नहीं, ग्रे वाइट की ग्रे वाइट, ऐसा ही कुछ होगा सीन। यार ये लिखी हुई है मेरे को पूरी टेबल। बेटा नहीं करो। ब्राउन की ग्रीन बस एक ही है। तो आप दूसरा स्प्लिटर वो वाला ना समझ रहे हो जो हमने सबसे पहले ही शिफ्ट कर दिया था, याद है? 9B का अलग स्प्लिटर है ना। हाँ, तो ये 9B वाला है। और कौन सा है? और एक उसका मीडिया का लिंक है। ये भी बन जाएगा, हाँ कंप्लीट हो जाएगा जी। इसमें और काम तो नहीं करना। लेकिन आप जब इसका पिलर भरवाओगे तो कैसे भरवाओगे? ये जगह हमें कच्ची रखनी है। हाँ, पिलर हम इस तरफ भरेंगे, पिलर इधर नहीं आएगा। ये जगह कच्ची हो, सीमेंट में नहीं आया। ये इसके वो रख देंगे ना शीट, ठीक है, उस तरफ माल भर देंगे, इस तरफ ये कच्चा होगा। सही है। और अगर इसके ऊपर वो प्लास्टिक का बड़ा पैप है वो ऊपर रख दें, ऊपर से माल डाल दें, वो डाल दें। नहीं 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 नहीं, ये तो हम दोबारा खोदना भी पड़ जाता है कभी ना, ये दोबारा नहीं मट्टी तो आप इस पे ऐसी डाल सकते हैं। ये डाल दें। हाँ, लेकिन आप वो नहीं डालिएगा। नहीं, माल नहीं डालें। माल डाल दें। ये तो माल इसी नहीं, तो हमें भी पता चला ना, वरना में अगर ये पता चलता कि ये इस तरह हुआ तो हम खुद ही इसको अंदर लेकर जाते, बाहर आते ही नहीं। ये बहुत पुराना है ना, अभी बहुत पुराना है। यहाँ कि 35-40 साल से यहाँ की मुकीम, रात को भी उनसे ये कह रहे थे क्या 40-35 साल से हमें। उन्होंने कहा भाई वो जो आए थे उन्होंने कहा 22 साल मुझे इसके अपने में हो गए। मुझसे जो सीनियर थे उनको भी नहीं पता था। हाँ, इतना सारा पता था, मेन पॉइंट पता है उनको कहाँ और उस जगह में। और ये नर्सरी में वो पीछे वो लगा हुआ है, उन्होंने कहा ये हमें पता, बाकी हमें भी नहीं पता था। क्या कहते 22 साल बाद